Yesterday I have discussed half chapter of French Revolution. Yes, today we'll continue and complete the chapter. This the time period, Reign of Terror. Today I will discuss questions about Reign of Terror. And before, first of all, year 1793 to 1794. Reign of Terror 1793 to 1794. ये time period French history में कहा जाता है Reign of Terror. Who ruled during Reign of Terror in France? Maximilian Robespierre. Which club ruled? Jacobin club. What was the name of the parliament during this Reign of Terror? Convention. पार्लियामेंट का नाम क्या था? कन्वेंशन. व्हाट वाज द वोटिंग एज ड्यूरिंग राइन ऑफ टेरर? 21 इयर्स बट ओनली टू मेल. ऑल द मेल अबव द एज ऑफ 21 दे वर गिवन राइट टू वोट ड्यूरिंग दिस टाइम राइन ऑफ टेरर. क्लियर? ओके. डू यू थिंक विमेन दे वर एलिजिबल फॉर वोटिंग? नॉट एट ऑल. Women were given political rights? No. Were they free to form political clubs? No. ठीक है, तो इसमें आपने Reign of Terror के regarding आपको पता होना चाहिए कि उस time period का political environment जो है वो कैसा था. Reign of Terror. आपको मैं अलग अलग statements बोलूंगी या note करो, उनमें से आपने बताना है which is not the part of Reign of Terror. Number one, political opponents were guillotined. Political opponents were guillotined. Maximum ceiling on bread, yeah, prices and wages. Maximum ceiling, ceiling का मतलब होता है limit. Maximum limit या ceiling on wages and prices. Third, Sir and Madam Word. Sir and Madam Word were discouraged. Sir and Madam Word, Word जो थे उनको discourage किया गया. All were equal. Then guild restrictions were removed. Guild restrictions were removed. Guild system was removed या guild restrictions were removed. इनमें से कौन सा Reign of Terror का part नहीं है? Yes. ये जाकर किसमें हुआ था? Civil code में. किसमें हुआ था ये? Napoleon. बता दो माने से. ठीक है? Guild क्या होती है बच्चे? पता है guild क्या होता है? Guild जो है, लिसन, गिल्ड जो है इसका मतलब क्या है? एसोसिएशन, एसोसिएशन ऑफ मर्चेंट्स एंड बिजनेसमैन. नेपोलियन बोनापार्ट से पहले मर्चेंट्स की एसोसिएशन होती थी, बिजनेसमैन की एसोसिएशन होती थी. ये किसी भी नए मर्चेंट को अपने बिजनेस में एंटर नहीं करने देते थे क्योंकि इनको ये लगता था कि अगर नए पर्सन आएंगे तो इनका प्रॉफिट क्या हो जाएगा? खत्म हो जाएगा, लेस हो जाएगा. लेकिन नेपोलियन बोनापार्ट ने आकर इसको क्या कर दिया? एबॉलिश कर दिया. ये उसका एक पॉजिटिव जो है वो हम ये कह सकते हैं फीचर है सिविल कोड का. तो इस तरह से भी आप प्रिपेयर करो, राइन ऑफ टेरर को अच्छी तरह से रीड करो. ऐसा एक और एग्जांपल, नंबर वन सिविल कोड. अब मैं आपको सिविल कोड बताऊंगी, आपने बताना है कि विच इज नॉट द पार्ट ऑफ सिविल कोड. फॉर एग्जाम्पल, नंबर वन, ट्रांसपोर्टेशन एंड कम्युनिकेशन इम्प्रूव. Transportation and communication improved. Waiting system was uniform. Same, मतलब uniform. Waiting system was uniform. Waiting चीजों को wait करना बट्टे. WEIGHTING. Waiting system was uniform. Third,
इंट्रोडक्शन ऑफ डेसिमल, इंट्रोडक्शन ऑफ डेसिमल. फोर्थ इज पर्सन वर गिलोटिन, दैट इज अ पार्ट ऑफ राइन ऑफ टेरर. ये नेपोलियन बोना का जो है बोनापार्ट का सिविल कोड का पार्ट नहीं है. तो पॉलिसीज के रिगार्डिंग भी पहले आपको पॉलिसीज लर्न होंगी ना, तो ही आप रिकॉग्नाइज करोगे कि विच इज ऑड वन आउट. तो ये काइंड ऑफ ऑड वन आउट है कि जो उसमें फिट नहीं है. ठीक है, देन विच पैलेस वॉज अटैक्ड बाय जैकोबिन क्लब, वेस्टाइल, वर्साए या टुलेरिस? टुलेरिस. वेस्टाइल को डिमोलिश किया था लुई 16 के टाइम पीरियड में. पैलेस ऑफ वर्साए जो है That was a living place of king and queen. Tuileries, palace of Tuileries, वो तब गए थे जब उनको लगा कि Jacobin club जो है वो उनके against जो है वो planning कर रहे हैं. And it was easy for Jacobin club and Maximilien Robespierre to attack on Tuileries, क्योंकि वो छुपके रह रहे थे वहां पे, है ना. तो this was easy for Maximilien Robespierre to attack on palace of Tuileries and king and queen. And some nobles were arrested, उनको हॉस्टेज बना लिया and country में elections करवाए गए. और इन elections में सबसे बड़ी party कौन सी बनी? Jacobin party. And इस party के leader कौन थे? Maximilien Robespierre. What was the kind of government during Maximilien Robespierre? What was the kind of government या form of government during Maximilien Robespierre? Republic. Republic. It was monarchy. Or it was autocratic, or it was dictatorship, or it was republic. Okay, republic क्या होता है? Republic. Republic का मतलब क्या होता है? Head of the country. President मतलब हमारी country में, हम अगर हम अपनी country का example लें, republic का मतलब क्या होता है? Head of the country is elected for the इसमें क्या आएगा? टेम्प्ररी आएगा या फिक्स टर्म आएगा? टेम्प्ररी. ऐसी कंट्री जिस कंट्री में उस कंट्री का हेड जो है वो टेम्प्ररी पीरियड के लिए इलेक्ट होता है, उस कंट्री को क्या बोलते हैं? रिपब्लिक. साउथ अफ्रीका रिपब्लिक कब बना? कब बना था? 1994. कब बना था साउथ अफ्रीका रिपब्लिक? और डेमोक्रेटिक दोनों बना था, उससे पहले होते ही नहीं थे इलेक्शन. अगर होते भी थे तो वो डेमोक्रेटिक नहीं होते थे. ठीक है, तो रिपब्लिक का मीनिंग क्या होता है? हेड ऑफ द कंट्री इज इलेक्टेड. जैसे मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर वहां का रिपब्लिक बना क्योंकि इलेक्शंस में वो जीता. और टर्म का मतलब उसकी टर्म 5 इयर्स थी, लेकिन अपनी एक पर्टिकुलर उसने एक ईयर में ही इतनी ज्यादा नेगेटिव पॉलिसी, सीवियर पॉलिसीज, पनिशमेंट की पॉलिसी उसने अडॉप्ट की कि पीपल स्टार्टेड हेटिंग हिम ऑल्सो. ठीक है, एंड उसके अगेंस्ट भी लोगों ने क्या किया? रिवोल्ट किया. वो आपकी बुक में इतना डिटेल में नहीं है. And he was also given guillotine. जो उसने लोगों के साथ किया वही एंड उसका भी हुआ. ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ. That is about these political symbols. आपकी बुक में सिंबल्स दिए गए हैं. ठीक है, ये पिक्चर बेस भी आ सकता है और इलेबोरेशन बेस भी आ सकती है. पिक्चर बेस भी आ सकते हैं, इलेबोरेशन बेस भी आ सकती है. 13. ओके, सपोज ब्रोकन चेन. ठीक है, ये सिंबल्स हैं. ब्रोकन चेन, ब्रोकन चेन का मतलब है कि इसमें चेन जो है जैसे होता है उसको खुला दिखाया गया. इट मींस फ्री, एक्ट ऑफ बीइंग फ्री. तो ब्रोकन चेन जो है वो क्या शो करती है? कि स्लेव्स को फ्री कर दिया. स्लेव्स को फ्री करती है. टू बी फ्री या एक्ट ऑफ बीइंग फ्री. जब कोई फ्री हो जाता है कंट्रोल से, जैसे स्लेव्स को फ्री कर दिया, तो उस टाइम पीरियड में ये उन्होंने अपने लिए सिंबल यूज किया, ब्रोकन चेन. देन सेकंड इज अ स्टिक. स्टिक जो है, स्टिक, बंडल ऑफ स्टिक. बंडल ऑफ स्टिक जो है वो क्या शो करता है? यूनिटी, यानी कि फ्रांस के लोग इकट्ठे हुए, यूनिटी दिखाई, रिवोल्ट लाए और मोनार्की सिस्टम को चेंज कर दिया. तो दैट इज वन. अगर सिंगल होते तो वन रॉड कैन बी इजिली ब्रोकन, बट बंडल कांट बी ब्रोकन इजिली. तो ये यूनिटी स्ट्रेंथ शो करता है. देन आई विद इन अ ट्रायंगल. आई विद इन अ ट्रायंगल,
ये यहाँ पे दिखाया गया है, एक ट्रायंगल है उसके बीच में ओपन आई दिखाई गई है, नॉलेज। अगर आईज बंद होती तो क्या होता, कि पीपल आर इलिटरेट एंड दे आर नॉट अवेयर। लेकिन ओपन आई इनर ट्रायंगल शो किया गया है दैट पीपल या सिटीजंस दे आर अवेयर, उनकी आंखें खुली हुई हैं कि गवर्नमेंट उनको धोखा नहीं दे सकती। एंड ट्रायंगल के बाहर रेज बताई गई है, रेज लाइक सन की रेज, जैसे सन जो है दैट इज अ सोर्स ऑफ हीट एंड लाइट, ऐसे ही ये रेज जो है वो शो कर रही हैं कि इग्नोरेंस खत्म हो गई है। जैसे ही आईज खुली तो लोगों को अपने राइट्स के बारे में पता लगा। देन इज अ रॉयल पावर स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर होता है पुराने टाइम पीरियड में जब किंग कोई भी ऑर्डर जो है वो लोगों को देता था तो ड्रम बजाया जाता था, तो ड्रम की आवाज से सभी लोग इकट्ठे होते थे। उसके बाद जो भी पोर्टमैन होते थे वो एक रॉयल ऑर्डर होता था, उसको खोलते थे कपड़े का, जैसे ना आप देखते हो फोल्ड करते थे ना, तो उसको जिसमें डालते थे वो भी एक तरह से एक रॉयल ऑर्डर। ऑर्डर का मतलब क्या होता है, वो किंग के कहने पे ही खुलेगा और किंग के कहने पे उसको फोल्ड किया जाएगा, किंग के कहने पे ही अनाउंस होगा, पहले नहीं कोई कर सकता। तो दैट वॉज अ सिंबल ऑफ रॉयल पावर। लोग डरते थे उससे, उनको लगता था कि अब पता नहीं क्या अनाउंस होगा, पॉजिटिव अनाउंस होगा या सिंबल ऑफ रॉयल पावर। बोलते थे इसको सिप्चर, इसको बोलते क्या थे सिप्चर, जिसके अंदर रॉयल ऑर्डर रखते हैं, SCEPTRE। ये शायद ऐसा ही है जब आपने प्राइम मिनिस्टर का लेक्चर सुना होगा, आज रात 12 बजे के बाद क्या होगा, नोटबंदी, है ना। तो लोग कितने परेशान हो गए होंगे उस टाइम पीरियड में, तो उस टाइम पीरियड में सोचो कि जब रॉयल ऑर्डर, लोग ड्रम बजाते होंगे और सबको इकट्ठा करते होंगे, तो लोगों को लगता होगा कि अब पता नहीं कौन सा नया टैक्स लगेगा, टाइड है, टाइल है, इनडायरेक्ट टैक्स है, तो पता नहीं अब क्या क्या नई अनाउंसमेंट होने वाली। तो उस टाइम पीरियड में लोग इस रॉयल पावर से, अनाउंसमेंट से बहुत डरते थे। देन सिप्चर, SCEPTRE। अच्छा एक और है, स्नेक बाइटिंग इट्स टेल, स्नेक बाइटिंग इट्स टेल, इसका मतलब है ना ही एंड है और ना ही स्टार्टिंग है। मतलब उस टाइम पीरियड में लोगों को ये लगता था 1789 से पहले कि वो मनार्की के अंदर इतने ज्यादा फंस चुके हैं कि वो कभी भी इस रूल से बाहर शायद नहीं आ पाएंगे। स्नेक बाइटिंग इट्स टेल, एटर्निटी, ETERNITY, एटर्निटी, इसका मतलब क्या होता है, ना ही बिगनिंग है और ना ही एंड। नेक्स्ट इज रेड कैप, रेड कैप, इस कैप को बोलते क्या थे, फ्राइजियन, फ्राइजियन की स्पेलिंग लिखो, PHRYGIAN, इसका डिजाइन जो है फ्राइजियन कैप। कौन पहनते थे इसको, स्लेव्स। एक्ट ऑफ शोइंग कि वी आर फ्री। और बाद में इसको किसने पहनना शुरू किया, जैकोबिन्स ने, जैकोबिन्स ने भी पहना, सैनकुलर्स में भी, है ना, हाँ जी। लेकिन रेड कैप सिंपल सिंपल क्या है, रेड कैप का मतलब क्या है, लिबर्टी, रेड कैप का मतलब है लिबर्टी, ठीक है, हाँ जी। नेक्स्ट है विमेन एलिगरीज, बच्चे ये एलिगरीज दिखाई गई है, विमेन एलिगरीज, ये कोई रियल क्वीन या किसी की इमेज नहीं है, जैसे हमारे इंडिया में भारत माता ना, तो ये हमारी कंट्री की इमेज है। पुराने टाइम में 1947 से पहले लोग क्या करते थे, जो फ्लैग या जो पोस्टर्स में भारत माता को जंजीरों से जकड़े दिखाते थे इंडिया के मैप के अंदर, तो ताकि लोगों में क्या आए, पैट्रियोटिज्म की फीलिंग आए कि हम अपनी मदरलैंड को क्या करें, कंट्रोल, फॉरेन कंट्रोल से छुड़वाएं। ऐसे ही फ्रांस में भी उस टाइम पीरियड में विमेन परसोनिफिकेशन फिगर्स बहुत पॉपुलर हुई। एक और हमारी कंट्री में हम लॉ की फिगर देखते हैं, विमेन फिगर जो है, लॉ की फिगर क्या होती है, लॉ की फिगर क्या है, विमेन हैविंग ब्लाइंड ब्लैक फोल्ड एंड हाथ में क्या होता है, वेटिंग स्केल, क्या शो करता है कि लॉ ब्लाइंड है सबके लिए। कई लोग ये भी कह सकते हैं कि लॉ तो ब्लाइंड है, कोर्ट में होता है, तो दैट इज अ वुमेन पर्सोनिफिकेशन ऑफ लॉ, दिखाया गया है कि लॉ जो है वो लॉ है, हैविंग ब्लाइंड ब्लैक होल्ड, जो शो करता है कि उसके लिए, उसके जो तराजू है उसका वेटिंग स्केल है, उसमें सारे बराबर हैं, चाहे रिच हैं, चाहे पुअर हैं, चाहे मैन है, चाहे वुमेन है, ऑल आर इक्वल, ये सिंबल शो करता है। ऐसे ही यहाँ पे भी कुछ कलर्स दिखाए गए हैं जो उस टाइम में फ्रांस के फ्लैग के कलर्स माने गए,
कौन से कलर थे आपको कलर्स रिकॉग्नाइज करने हैं, ब्लू व्हाइट एंड रेड, जैसे हमारी कंट्री का है ऑरेंज व्हाइट एंड ग्रीन, फ्रांस का कलर ब्लू व्हाइट एंड रेड। नेक्स्ट आ जाओ विंग्ड वुमेन, ये लॉ को परसोनिफाई करती, विंग्ड वुमेन इट परसोनिफाई लॉ, जैसे हमारी कंट्री का लॉ है वेटिंग स्केल पकड़ा हुआ है ब्लैक फोल्ड है, ऐसे ही फ्रांस का जो लॉ है विंग्ड वुमेन शो की गई। और नीचे दिखाया गया है एक टैबलेट, टैबलेट ये आपका टैबलेट टैब नहीं, ये टैबलेट जो है जैसे पोस्टर टाइप है, जिसमें जिस टाइम पीरियड में फ्रांस का नया कॉन्स्टिट्यूशन बना था ना, तो इसमें जो राइट्स लिखे गए थे इन राइट्स को फ्रांस के अलग अलग जगह पर पब्लिक प्लेसेस में स्टैचूज बनाकर लगाया गया ताकि लोग राइट्स को पढ़ें, क्योंकि उस टाइम पीरियड में टेलीविजन मोबाइल पॉसिबल नहीं होते थे तो इन्फॉर्मेशन इतनी ज्यादा फास्ट कन्वे नहीं होती, तो उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में ऐसे टैबलेट्स बनाए गए, उनमें इंस्क्रिप्शंस, इंस्क्रिप्शंस का मतलब क्या होता है एनग्रेविंग, एनग्रेव किया गया पत्थर पे खुदाई करते हैं ताकि लोग इनको पढ़ें और उनको पता लगे कि हमें गवर्नमेंट ने क्या क्या राइट्स दिए हैं 1791 के बाद जो नया कॉन्स्टिट्यूशन आया, जब नया लॉ बना था कंट्री में। ठीक है, तो ये पॉलिटिकल सिंबल जो है वो उस टाइम में फ्रांस के बहुत फेमस है। तो ऐसा एक और सिंबल है, ये देखो आपकी बुक में एक सिंबल है, ये टैबलेट है और एक तरफ जो है वो लॉ दिखाया गया है और दूसरी तरफ कलर्स, ये फ्रांस के कलर्स है। ठीक है, तो ये उस टाइम पीरियड में अलग अलग पब्लिक प्लेसेस के ऊपर ऐसे स्टैचूज को इंस्टॉल किया गया ताकि लोगों को डिक्लेरेशन जो है राइट्स मिले उनके बारे में बताया जाए। ठीक है, अब आ जाओ व्हेन फ्रांस बिकेम कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, कब बना था कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, व्हेन फ्रांस बिकेम कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, वेरी गुड, जब कंट्री का कॉन्स्टिट्यूशन बना तभी बना ना, 1791, इससे पहले फ्रांस क्या था मोनार्की, 1791 में नया कॉन्स्टिट्यूशन आया तो फ्रांस क्या बन गया कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, उसके बाद जब रॉबेस्पियर आया तो फ्रांस बन गया रिपब्लिक, रॉबेस्पियर को क्या कर दिया गिलोटिन कर दिया, उसके बाद फ्रांस में गवर्नमेंट कौन सी आई डायरेक्टरी, डायरेक्टरी के बाद लास्ट आपने कौन सी पढ़ी है डिक्टेटर, मिलिट्री डिक्टेटर कौन बने नेपोलियन बोनापार्ट, पूरा चैप्टर ही आपका 5 पार्ट्स में डिवाइडेड है, नंबर 1 मोनार्की वो पढ़ना है 1791 से पहले, 1791 में चेंज हो गया सिस्टम क्या हो गया कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, उसके बाद किसका रूल आया रिपब्लिक बाय मैक्सिमल रॉबेस्पियर, उसके बाद डायरेक्टरी, डायरेक्टरी के बाद डिक्टेटर। ठीक है, तो ये फ्रांस का आप ये देखो कि एक एक्सपेरिमेंट ही हो रहा था, लोग बार बार क्या कर रहे थे गवर्नमेंट को चेंज कर रहे थे, कुछ अपने आप चेंज हो रहा था कुछ लोग चेंज कर रहे थे, बट पीपल स्टिल नॉट सेटिस्फाइड विद एनी काइंड ऑफ गवर्नमेंट, इसका मतलब क्या है किसी भी कंट्री में किसी भी तरह की फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट 100% सक्सेसफुल नहीं हो सकती, कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होती है। अगर इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है तो यहाँ पे पॉवर्टी बहुत है अनएम्प्लॉयमेंट बहुत है, सऊदी अरेबिया जैसी कंट्रीज हैं वहां पे काइंड ऑफ डिक्टेटर है काइंड ऑफ पार्शियल, एक मोनार्की टाइप भी है लेकिन वहां पर क्या है रूल्स एंड रेगुलेशंस आर वेरी स्ट्रिक्ट, नो डाउट दीज कंट्रीज आर डेवलप्ड कंट्रीज, एक तरफ कौन सी कंट्रीज हैं डेवलपिंग और एक तरफ है डेवलप्ड और बीच में आ जाती हैं अंडर डेवलप्ड, अंडर डेवलप्ड कंट्रीज लाइक बांग्लादेश है ना जो जहाँ पे डेवलपमेंट अभी बहुत है ना, श्रीलंका अंडर डेवलप्ड कंट्रीज मानी जाती है। अब आ जाओ नया जो फीचर था 1791 के कॉन्स्टिट्यूशन का नया फीचर इनटू हाउ मेनी पार्ट्स, अब इसको आपने जो टेबल है इस टेबल से रिलेटेड क्वेश्चंस, तो ये वाला टेबल है ठीक है, इसमें से नंबर 1 इनटू हाउ मेनी पार्ट्स सिटीजंस वर डिवाइडेड इन 1791 टू एक्टिव एंड पैसिव सिटीजंस, एक्टिव किनको कहा गया जो एक्टिव थे जिनका यानी कि मेल ओनली जिनकी एज 25 से ज्यादा थी जो टैक्स पे करते थे, पैसिव किनको कहा गया विमेन चिल्ड्रन एंड ऑल द मेल बिलो 25, एक्टिव और पैसिव को वोट तो दे दी गई लेकिन ये वोट सीधी नहीं कर सकते थे, इनडायरेक्ट वोट था, किसको किसको वोट कर सकते थे एक्टिव, एक्टिव कैन वोट फॉर इलेक्टर, इलेक्टर बनने के लिए क्या करना पड़ता था क्या क्वालिफिकेशन थी, इलेक्टर बनने के लिए पर्सन को हाईएस्ट टैक्स पेयर की लिस्ट में आना पड़ता था, तो आप सोचो कि जो नेशनल असेंबली का मेंबर बनेगा वो ऑटोमेटिकली कौन होगा रिच, रिच होगा तो ही वो असेंबली तक पहुंचेगा ना, तो
तो इसका मतलब क्या है, अभी भी ये जो कॉन्स्टिट्यूशन था वो किनको फेवर करता था, रिच पीपल। पहली बार जब नेशनल असेंबली हुई, मेंबर्स कितने मेंबर्स इलेक्ट किए गए, 745। इनको क्या कहा गया, लेजिस्लेचर। नेशनल असेंबली के मेंबर्स को क्या कहा गया, लेजिस्लेचर। किंग, किंग किस में आता था, लेजिस्लेचर में, एग्जीक्यूटिव में या जुडिशरी में, एग्जीक्यूटिव। किंग एंड उसके मिनिस्टर्स वो किस में आते थे, एग्जीक्यूटिव। वीटो किसको दिया गया, किंग। किंग को क्या दिया गया, वीटो पावर। वीटो का मतलब होता है, सपोज असेंबली में 745 मेंबर्स हो और असेंबली में 2/3 मेजोरिटी से कोई प्रपोजल पास नहीं हुआ, ठीक है। 2/3 मेजोरिटी का मतलब होता है किसी बिल को पास करने के लिए 2/3 यानी कि 2/3 मेजोरिटी फॉर्मूला लगाकर वोटिंग करनी पड़ती। उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में किंग कैन यूज इट्स वीटो पावर। किंग जो है वो अपना स्पेशल डिसीजन जो है वो ले सकता है रिगार्डिंग दैट पर्टिकुलर बिल। इसका मतलब अभी भी काफी हद तक कंट्रोल किसका था, किंग का था। लेकिन आपको पता है जब वॉर डिक्लेयर की गई प्रशिया और ऑस्ट्रिया के अगेंस्ट, तब नेशनल असेंबली ने इसको 2/3 मेजोरिटी से पास किया था। उस टाइम पीरियड में किंग की वीटो की जरूरत नहीं पड़ी एंड दैट्स व्हाई वॉर जो है वो डिक्लेयर हो गई, ठीक है। जुडिशरी, हु कैन इलेक्ट जजेस, इलेक्टर्स नहीं, एक्टिव सिटीजन्स, एक्टिव सिटीजन। अब आपसे ये पूछती हूँ, हु कैन इलेक्ट जजेस, एमसीक्यूज में ऑप्शन आ सकता है एक्टिव, पैसिव और इलेक्टर्स। एक्टिव, एक्टिव सिटीजन्स कैन इलेक्ट फॉर जजेस आल्सो। तो दिस वॉज द न्यू सिस्टम ऑफ पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन जो इस नए कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसने इंट्रोड्यूस की थी 1791 में। ओके, इन विच ईयर डेक्री वॉज पास्ड बाय द लुई 16th। जिस टाइम पीरियड में कंट्री में प्रॉब्लम क्रिएट की जा रही थी, बेस्टाइल को स्टॉर्म कर दिया 14 जुलाई 1789, किंग गॉट स्केयर्ड। किंग को अब ये डर लग रहा था कि बाकी पैलेसेस का वही हाल ना हो, तो उसने क्या किया, ही पास्ड एन ऑर्डर। इसको क्या बोलते हैं, डेक्री। डेक्री का मतलब होता है रॉयल ऑर्डर जो उसने पास किया, जिसमें जब कॉन्स्टिट्यूशन बनने को तो अभी टाइम था, 1791 में बना और बेस्टाइल को स्टॉर्म किया 1789 में। 1789 में कुछ चेंजेस इंट्रोड्यूस किए, दीज चेंजेस आर कॉल्ड डेक्री। कौन सी डेट, 4th अगस्त। और इससे पहले बेस्टाइल को कब स्टॉर्म किया था, 14 जुलाई 1789। अब हमने डेक्री के बारे में पढ़ना है कि डेक्री में क्या क्या चेंजेस किए। नंबर वन, फ्यूडल सिस्टम वॉज एबॉलिश। फ्यूडल सिस्टम को एबॉलिश किया था किंग ने। फ्यूडल का मतलब क्या होता है, फ्यूडम। फ्यूडम का मतलब एक ऐसा पर्सन जो विलेज एरियाज में जाकर लोगों से क्या कलेक्ट करेगा, टैक्स। क्योंकि उस टाइम पीरियड में बैंकिंग सिस्टम तो होता नहीं था और ये फ्यूडम्स बाद में किंग की ट्रेजरी में मनी डिपॉजिट करवाते थे। बट दे एक्ट एज अ मिडल मैन, और मिडल मैन क्या कर सकता है, एक्सप्लॉइट भी कर सकता है। सपोज किसी पर्सन ने उसको पूरा टैक्स दे दिया, लेकिन फ्यूडम्स क्या करते थे, अपने पास रख के उस पर्सन को हरास करते थे कि आपने इतनी पेमेंट नहीं की, और कई बार तो उसकी लैंड भी ले ली जाती थी या हाई टैक्स डिमांड किए जाते थे, ज्वेलरी डिमांड की जाती थी। तो इसीलिए उस टाइम पीरियड में फ्यूडल सिस्टम जो था दैट वॉज वेरी, यू कैन से दैट वॉज द वर्स्ट पार्ट ऑफ मोनार्की सिस्टम। अच्छा, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन फ्यूडम्स एंड सेंसर, ऑनलाइन स्टूडेंट्स, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन फ्यूडम एंड सेंसर? हाँ जी, इतना इजी है बच्चे, फ्यूडम और सेंसर में क्या फर्क होता है? गुरपाल, वेरी गुड, कीप ए माइक ऑन। फ्यूडम्स एंड सेंसर, फ्यूडम फ्यूडलिज्म, सेंसर सेंसरशिप, तो फर्क क्या है इसमें? हाँ जी मैम, सेंसरशिप वो होता है मैम, अगर कोई चीज मैम गवर्नमेंट को, मैम गवर्नमेंट की पॉलिसीज को मैम नहीं सस्टेन करती तो मैम वो गवर्नमेंट उस पर बैन लगा देती है। ओके, जब भी आप मूवी देखने जाते हो, ये तो नोटिस किया होगा ना कि मूवी से पहले एक सर्टिफिकेट आता है, उस पे क्या लिखा होता है, सेंसर बोर्ड। ध्यान से देखना आप, जब भी आप कोई भी मूवी देखने जाते हो ना, मूवी से पहले एक सर्टिफिकेट आता है, उस सर्टिफिकेट को किसने पास किया होता है, सेंसर बोर्ड। सेंसर बोर्ड के द्वारा वो सर्टिफिकेट पास होता है। इसका मतलब क्या है, सेंसर वर्ड आप भी आज भी आप पढ़ सकते हो कहीं ना कहीं। तो पुराने टाइम पीरियड में सेंसर कौन होते थे,
आज के टाइम में तो ये बोर्ड है, पुराने टाइम पीरियड में पर्सन होते थे सेंसर बोर्ड का मतलब ग्रुप ऑफ पर्सन जो पहले उस मूवी को देखेंगे और उस मूवी में अगर कोई भी ऐसी ऑब्जेक्शनेबल किसी रिलीजन के अगेंस्ट कम्युनिटी के अगेंस्ट है तो पहले क्या करेंगे प्रोड्यूसर या डायरेक्टर को बोलेंगे टू कट द सीन्स एंड उसके बाद अगर वो नेसेसरी चेंजेस कर देंगे तो उसके बाद मूवी को क्या किया जाएगा सेंसर बोर्ड का सर्टिफिकेट दिया जाएगा और सर्टिफिकेट देने के बाद राइट्स दिए जाएंगे कि दैट मूवी कैन बी रिलीज। पुराने टाइम पीरियड में क्या होता था सेंसर एक ऐसा पर्सन होता था जो क्या करता था लोगों के द्वारा जो बुक्स होती थी या जो भी लोग पोइम्स लिखते हैं उनको वर्ड्स को समझते थे पढ़ते थे उसमें कोई भी ऐसा ऑब्जेक्शनेबल वर्ड जो किंग के अगेंस्ट होता था ठीक है उसको पॉइंट आउट करके उसको किंग के सामने प्रेजेंट करते थे। किंग अगर उस बुक को या जो भी पर्टिकुलर जो भी लिटरेचर होता होगा अप्रूवल देता होगा तो ही उसको पास किया जाता था या लोग उसको पढ़ सकते थे। तो आज के टाइम पीरियड में आप सोचो कि जब आप रॉयल्टी की बुक्स पढ़ते हो ना तो कहीं ना कहीं उसमें राजा की प्रेज ज्यादा होती है, कॉमन पीपल की तो बात ही नहीं है उसमें उनकी, क्योंकि वो खुद अगर आपको ये बोले कि हाँ जी बाबर ने अपने बारे में बुक लिखवाई, अकबर ने अपने बारे में बुक लिखवाई, तो इसका मतलब क्या है कि सेंसर्स ने उन बुक को अच्छी तरह से राजा की प्रेज की है, क्योंकि हम आज के टाइम पीरियड में उनके बारे में वही बातें जानेंगे जो वो चाहते थे कि लोग जाने। जो उन्होंने नेगेटिव किया वो हमें नहीं पता क्योंकि उस टाइम पीरियड में बुक्स के बारे में वो है ही नहीं, और अगर कोई लिखता भी होगा तो क्या करते होंगे पनिशमेंट देते होंगे या सेंसर का मतलब है सेंसर लगा देते होंगे कि वो अब पब्लिश नहीं होगी ना ही वो किसी को पता लगे। फ्यूडम्स टैक्स कलेक्ट करते थे, सेंसर क्या करते थे इंफॉर्मेशन को पढ़ते थे और उसको रोकते थे अगर वो इंफॉर्मेशन रीडेबल या लोगों तक पहुंचाने लायक नहीं होती। फ्यूडल सिस्टम को किसने बॉलिश किया नेपोलियन बोनापार्ट। सेंसरशिप को फिर से रीइंट्रोड्यूस किसने किया नेपोलियन बोनापार्ट इंट्रोड्यूस किया था। सेंसरशिप को किसने खत्म किया था रॉबेसर से भी पहले ही हो गई थी 1789 में नए कॉन्स्टिट्यूशन इसी डेकरी इस जैकरी ने लोगों को फ्रीडम दी यानी कि सेंसरशिप को खत्म कर दिया था। तो 1789 से लेकर नेपोलियन बोनापार्ट तक आपने ये पेज पढ़ा है जिसमें लोगों ने फ्रीडम एंजॉय किए, ये पेज रीड करो द रेवोल्यूशन एंड एवरीडे लाइफ। इस पैराग्राफ में दिखाया गया है कि 1789 में जब सेंसरशिप को अबॉलिश कर दिया तो लोगों को फ्रीडम मिली, दे वर फ्री टू राइट एनीथिंग इन न्यूज़पेपर बुक्स प्लेज वर रिटन स्टोरीज। तो ये न्यूली फाउंड फ्रीडम लोगों ने काफी एंजॉय किया। बट लेटर ऑन अंडर द रूल ऑफ नेपोलियन बोनापार्ट सेंसरशिप को फिर से रीइंट्रोड्यूस कर दिया और लोगों के राइट्स ले लिए ठीक है। अच्छा और डेकरी में क्या हुआ, डेकरी में एस्टेट सिस्टम को क्या कर दिया खत्म कर दिया, टैक्सेशन को खत्म कर दिया, टाइड टाइल जितने तरह के टैक्स थे वो सारे खत्म कर दिए, यानी कि किंग ने पूरी तरह से लोगों को जो है वो फ्री कर दिया, विश्वास दिला दिया कि मनार्की सिस्टम जो है वो आगे स्टेबल होगा। लेकिन शायद अगर कॉन्स्टिट्यूशन के बाद वो नेगोशिएशंस ना करता, कंट्रीज प्लानिंग ना करता तो शायद लोग उसको सपोर्ट करते, लेकिन उसने क्या किया ही वॉज नॉट हैप्पी विद द शेयरिंग ऑफ हिज पावर ठीक है। एंड तो रिजल्ट तो आपको पता ही है कि अल्टीमेटली रिजल्ट उसका क्या हुआ था ठीक है। प्रिविलेज जो बर्थ से प्रिविलेजेस दिए जाते थे उनको रिमूव कर दिया टेक्री के अकॉर्डिंग ठीक है। लैंड ऑफ क्लर्जी पीपल वर टेकन अवे एंड नाउ इट वाज डिक्लेयर्ड एज अ गवर्नमेंट प्रॉपर्टी एंड कितना ही परसेंट जो है वो गवर्नमेंट को मनी जो है वो इनकम लिब्रे क्या है यूनिट ऑफ करेंसी, यानी कि 1789 से पहले जो लिब्रे करेंसी फ्रांस की करेंसी थी उसको लिब्रे कहा गया। व्हेन फ्रेंच रेवोल्यूशन अकर इन फ्रांस, इतना इजी क्वेश्चन पता नहीं क्या सोच रहे हो, रेवोल्यूशन कब आया फ्रांस में, पहली लाइन ही बुक यहाँ से शुरू होती है, पेज आपका चैप्टर यहाँ से शुरू होता है 14 जुलाई 1789, ये इंपॉर्टेंट डेट है। और उसके बाद कभी आपको इसकी बैकग्राउंड बताते हैं कभी इसका फ्यूचर बताते हैं, इसका मतलब ये 14 जुलाई के ही आसपास सारी इवेंट्स हैं ठीक है। व्हाई दिस बेस्टाइल वाज स्टॉर्म, क्यों इसको स्टॉर्म किया, क्यों इसको खत्म किया, क्यों डिमोलिश किया, यस आज भी फ्रांस के म्यूजियम में बेस्टाइल के कुछ जैसे हम कहते हैं ना जले हुए अवशेष जो है वो रह जाते हैं, उन पीसेस को रखा गया है म्यूजियम्स में ताकि लोग आज भी उसको देखें और ये सोचें कि मोनार्की का कितना ड्रेडली एंड होता। बेस्टाइल जो फोर्ट था वो इतना बड़ा फोर्ट था, कैसे लोगों ने उसको डिमोलिश किया कि लोग कॉमन पीपल क्या कर सकते हैं, तो ये जस्ट एक म्यूजियम में एक तरह से उसको पुरानी हिस्ट्री को प्रिजर्व करके रखा गया है।
ओके स्मॉल पीजेंट्स लैंडलेस लेबर सर्वेंट्स वर द पार्ट ऑफ विच एस्टेट थर्ड एस्टेट क्लर्जी कंसिस्ट ऑफ विच एस्टेट फर्स्ट क्लर्जी का मीनिंग क्या होता है चर्च पीपल क्या उस टाइम पीरियड में कोई भी कॉमन पीपल चर्च पीपल बन सकता था नो बिकॉज एट दैट टाइम प्रिविलेजेस से स्पेशल राइट्स वर गिवन व्हाट वाज थ्योरी ऑफ डिवाइन राइट किंग इज ऑलवेज राइट थ्योरी ऑफ डिवाइन राइट कहती है किंग इज ऑलवेज राइट और जिसको अपोज किसने किया जॉन लॉक उसने इसके बारे में कौन सी बुक में लिखा टू ट्रीटीज ऑफ गवर्नमेंट गवर्नमेंट के ऑर्गेन्स को किसने पहले सबसे पहले डिवाइड किया मॉन्टेस्क्यू कौन सी बुक स्पिरिट ऑफ लॉस कितने पार्ट्स में लेजिस्लेचर एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी क्या हम अपनी कंट्री में जजेस को इलेक्ट कर सकते हैं तो हाउ इट वाज डिफरेंट इन फ्रांस इन द फ्रांस एक्टिव सिटीजंस कैन वोट फॉर जजेस व्हाट इज एक्सट्रीम कंडीशन व्हेन फूड क्लोथ शेल्टर इन डेंजर सबसिस्टेंस क्राइसिस इनडायरेक्ट टैक्स उस टाइम पीरियड में लोगों को कौन सी कमोडिटीज पे देना पड़ा जो आपकी बुक में मेंशन है सॉल्ट टोबैको वन टेंथ रिलेटेड टू टाइड और टाइल टाइड रिलीजियस टैक्स था कौन लेता था चर्च टाइल कौन लेता था टाइल गवर्नमेंट ओल्ड रिजाइम किसको बोलते हैं 1789 से पहले का टाइम सारा क्योंकि 1789 में तो स्टेट सिस्टम को खत्म कर दिया उससे पहले की सारी सोसाइटी ट्रेडिशंस को बोलते हैं ओल्ड रिजाइन व्हाई पीपल हेटेड वर्सायल इट स्टूड फॉर द डेस्पोटिक डेस्पोटिक क्या होती है अनलिमिटेड पावर्स लोगों को लगता था कि जो किंग है इस बेस्टाइल में आर्म्स एंड एमिनेशन लोगों पे यूज कर रहा है लोगों को अरेस्ट किया जा रहा है सो दैट्स व्हाई दे हेटेड दिस पैलेस ओके स्टूडेंट्स एनी डाउट